ਭਜਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅਧਿਆਇ 101। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਅਤੇ ਨਿਆਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਭਲੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਾਂਗਾ, ਤੂੰ ਕਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਵੇਂਗਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਭਲਾ ਜੀਵਨ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਵਿਅਰਥ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਘਿਰਣਾ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਮਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਬੁਰਿਆਈ ਬਾਰੇ ਸੋਚਾਂਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਬੁਰਿਆਈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਸ਼ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਘਮੰਡੀ ਅਤੇ ਜ਼ਿੱਦੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਹਿਣ ਕਰਾਂਗਾ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਾਤਰਾਂ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਸਕਣਗੇ, ਭਲੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਮਨੁੱਖ ਮੇਰੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਣਗੇ। ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਮਨੁੱਖ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕੇਗਾ, ਨਾ ਹੀ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਮਨੁੱਖ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਠਹਿਰ ਸਕੇਗਾ। ਹਰ ਦਿਨ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਬੁਰਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਭਜਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅਧਿਆਇ 102। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਸੁਣ, ਮੇਰੀ ਪੁਕਾਰ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਸਮੇਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਾ ਲੁਕਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਆਪਣੇ ਕੰਨ ਲਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉੱਤਰ ਦੇ। ਮੇਰਾ ਜੀਵਨ ਧੂੰਏ ਵਾਂਗ ਉੱਡ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਅੱਗ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਗ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਮੇਰਾ ਮਨ ਘਾਹ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖਾਣ ਤੱਕ ਦੀ ਵੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਹੌਂਕਿਆਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੇਰਾ ਮਾਸ ਹੱਡੀਆਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਜਾੜ ਥਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਲਮਟੀਂਗ ਜਿਹਾ ਅਤੇ ਵਿਰਾਨੇ ਦੇ ਉੱਲੂ ਜਿਹਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਜਾਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਛੱਤ 'ਤੇ ਰਹਿ ਰਹੀ ਇਕੱਲੀ ਚਿੜੀ ਦੇ ਵਾਂਗ ਹਾਂ। ਦਿਨ ਭਰ ਮੇਰੇ ਵੈਰੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਨੇ ਮਾਰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਠੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਰਾਪ ਦੇਣ ਸਮੇਂ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਦੀ ਥਾਂ ਸੁਆਹ ਪੱਕਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਥਾਂ ਹੰਝੂ ਪੀਂਦਾ ਹਾਂ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁੱਸੇ ਅਤੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਦਿਨ ਦੇ ਢਲ ਰਹੇ ਛਾਏ ਵਾਂਗ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਘਾਹ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਹਾਂ। ਪਰ ਪ੍ਰਭੂ, ਤੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਿੰਘਾਸਨ 'ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੈ। ਸਭ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਯਾਦ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਤੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਸਿਓਨ ਉੱਤੇ ਤਰਸ ਖਾਵੇਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਠਹਿਰਾਇਆ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਸਮਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਨ ਦਾ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਉਸ ਦੇ ਪੱਥਰਾਂ ਤੱਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਸੁੰਦਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਕੌਮਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਡਰਨਗੀਆਂ ਅਤੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸਭ ਰਾਜਾ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਦਾ ਭੈ ਰੱਖਣਗੇ। ਪ੍ਰਭੂ ਸਿਓਨ ਨੂੰ ਮੁੜ ਉਸਾਰੇਗਾ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਹਿਮਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗਾ। ਉਹ ਦੁਖੀ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਸੁਣੇਗਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਨਤੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਧਿਆਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਇਹ ਸਭ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਪੋਸ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰੇ। ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉੱਚੇ ਪਵਿੱਤਰ ਥਾਂ ਤੋਂ ਹੇਠ ਦੇਖਿਆ। ਉਸ ਨੇ ਸਵਰਗ ਤੋਂ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਝਾਤੀ ਮਾਰੀ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਹੌਂਕਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣੇ ਅਤੇ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਛਡਾਵੇ। ਤਦ ਲੋਕ ਸਿਓਨ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣਗੇ ਅਤੇ ਯਰੂਸ਼ਲਮ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰਨਗੇ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਉਪਾਸਨਾ ਕਰਨਗੇ। ਮੇਰੇ ਬਾਲਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਨੇ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਦੇ ਦਿਨ ਘਟਾ ਦਿੱਤੇ। ਤਦ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਹੇ ਮੇਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ, ਅੱਧੀ ਉਮਰੇ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਉਠਾ ਨਾ ਲੈ। ਪ੍ਰਭੂ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਧਰਤੀ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਰੱਖੀਆਂ, ਆਕਾਸ਼ ਤੇਰੇ ਹੀ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਕਾਰਾਗਰੀ ਹਨ। ਪਰ ਉਹ ਸਭ ਨਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਤੂੰ ਅਟੱਲ ਰਹੇਗਾ। ਉਹ ਮੋਮ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਘਰ ਜਾਣਗੇ, ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਦਲ ਦੇਵੇਂਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਸਭ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਪਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਿਹਾ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਦਾ ਕੋਈ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਦਾਸਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿਣਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਤਾਨ ਵੀ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਸੀ ਰਹੇਗੀ। ਭਜਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅਧਿਆਇ 103। ਹੇ ਮੇਰੇ ਮਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਧੰਨ ਕਹਿ। ਹੇ ਮੇਰੇ ਪੂਰਨ ਬਕਤਿਤਵ, ਉਸ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਨੂੰ ਧੰਨ ਕਹਿ। ਹੇ ਮੇਰੇ ਮਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਧੰਨ ਕਹਿ, ਤੂੰ ਉਸ ਦੀ ਕਿਸੇ ਭਲਾਈ ਨੂੰ ਨਾ ਭੁੱਲ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਭ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਭ ਰੋਗਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਿਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਚਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਦਇਆ ਦੀ ਦਾਤ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਬੁਢੇਪੇ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਤ੍ਰਿਪਤ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਜੋ ਮੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਉਕਾਬ ਦੇ ਵਾਂਗ ਨਵਾਂਪਣ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੇ।
प्रभु दबिया लोगों नूं मुक्त करदा अते ओह उन्हां दे पक्ष विच फैसला दिंदा है। उसने अपने राह मूसा ते प्रगट कीते अते अपने अद्भुत काम इजराइल दी संतान नूं दिखाए। प्रभु दयालू अते कृपालू है, ओह गुस्सा करन विच मठा अते कृपा नाल भरपूर है। ओह हमेशा झिड़कदा नहीं, ना ही ओह हमेशा गुस्से रहिंदा है, ना ओह साडे कीते अनुसार साडे नाल वरतदा, ना साडे अपराधां अनुसार सानूं बदला दिंदा है। धरती तो आकाश जिन्ना उच्चा है उन्नी उच्ची ते वड्डी उसकी दया उस तों डरन वालियां ते है। जिन्ना पूर्व तो पछम दूर है उन्ने ही दूर उसने साडे पाप कर दिते हन। जिस तरह पिता अपनी संतान ते तरस खांदा है, उसे तरह प्रभु भी अपने डरन वालियां ते तरस खांदा है। वह जानदा है कि असी किस चीज़ तो बने हाँ, उसनू याद है कि असी केवल मिट्टी हाँ। मनुख का जीवन तो घा की तरह है, वह जंगली फुलां की तरह वाधा फुलदा है। जिस दे उत्तों हवा चलती है अते वह उड़ जाता है, तादे सवारे कोई नहीं जानता कि किथे गया। प्रभु की दया उसके डरन वालियां ते आदकाल तो है। उस दी भलाई हर पीढ़ी दे लोकां ते है जो उस दे नेम ते सच्चे मन नाल चलदे हन अते उस दे हुक्मां दी पालणा करदे हन। प्रभु ने अपना सिंघासन स्वर्ग विच लाया है अते ओहो सब ते राज करदा है। हे स्वर्ग दूतो, प्रभु नूं धन कहो, तुसी जो शक्तिशाली हो अते उस दे वचनां नूं पूरियां करदे हो, जो उस दी आवाज़ नूं सुण के उस अनुसार चलदे हो। हे सब सेनाओ, प्रभु नूं धन कहो, तुसी जो उस दे सेवादार हो अते उस दी इच्छा अनुसार सब कुछ करदे हो। हे उस दी सब रचना, प्रभु नूं धन कहो, ओ हर थां राज करदा है। हे मेरे मन, प्रभु नूं धन कह। भजनां दी किताब अध्याय 104। हे मेरे मन, प्रभु नूं धन कह। हे प्रभु, मेरे परमेश्वर तू अत महान है, तू महिमा अते तेज दा पहरावा पहनिया है। तू चानण नूं अपने उपर लै रख्या है, तू आकाश नूं तंबू दे वांग तान रख्या है। तू पाणियां उत्ते अपना डेरा लाया है, तू बदलां नूं अपना रथ बनाया है अते हवा दे परां ते सवारी करदा है। तू हवा नूं अपने दूत बनाउंदा अते मगदी अग नूं अपनी सेवादार। तू धरती नूं इस दीआं नीहां ते रख्या है अते जो कदी हिलेगी नहीं। तू समुंदर नूं कपड़े दी तरह उस नूं पहनाया अते पहाड़ां नूं पाणी दे नाल ढकिया। तेरी झिड़क नाल ओह ना ठुठे अते तेरी गर्ज नाल ओह तीर हो गए। उन्हां ने पहाड़ां उत्तों दी वादियां भर दित्तियां अते तेरी ठहराई थां ते ओह चले गए। तू उन्हां दे लई इक हद मिथ दित्ती कि ओह फिर धरती ते ना आ जाण। तू चश्मे वादियां विच्चों दी बगाउंदा अते ओह पहाड़ां विच्चों दी होके वगदे हन। ओह सब जंगली जानवरां नूं पाणी दिंदा है, जंगली गधे भी उन्हां तों पाणी पींदे हन। उन्हां दे कंढियां ते पंछी आलणे पाउंदे हन, जो रुखां दे पत्तियां विच शोर मचाउंदे हन। तू पहाड़ां तों मींह बरौंदा है अते धरती नूं अपनी असीस नाल माला माल करदा है। तू पशुआं नूं घा उगाउंदा, हरियां सब्जियां मानव जाति लई पैदा करदा अते धरती तों रोटी पैदा करदा है। दाखसार जो मनुख दे मन नूं आनंदित करदा, तेल जो उस दे मुख ते चमक लिआउंदा अते रोटी जो उस दे शरीर नूं ताकत दिंदी पैदा करदा है। रुख पाणी दी भरपूरी नाल तृप्त रहिंदे हन, लबानोन दे दियार प्रभु दे अपने रुख जो उसने आप लाए हन। उन्हां ते चिड़ियां अपने आलणे बणाउंदियां हन अते लमटींग अपने घर चील दे रुखां उत्ते बणाउंदे हन। उच्चे पहाड़ जंगली बकरियां दे रहण दी थां हन अते चटाना सहां दी शरण हन। तू चंद्रमा नूं महीनियां दी गिणती लई बनाया अते सूरज भी अपना डुबना जाणदा है। तू अंधकार अर्थात रात नूं बनाया जिस विच सब जंगली पशु बाहर निकल आउंदे हन। जवान शेर अपने शिकार समय गरजदे हन अते परमेशर कोलों अपने भोजन की मंग करदे हन, पर सूरज चढ़दे ही वह वापस मुड़ जाते हैं अते अपनियां खोहां विच चले जाते हैं। तद मनुख काम कर निकलते हैं अते तरकालां पैण तक मेहनत करते हैं। हे प्रभु, तू बहुत सारिया चीज़ा रचिया हैं, ये सब तेरी बुद्धिमता का प्रगटावा हैं। धरती तेरे प्राणियों नाल भरी पई है, समुंदर किन्ना बड़ा अते खुला है, उस विच किन्ने ही पानी हैं।
उस विच बड़े छोटे किन्ने ही जानवर हन। उस विच समुंदरी जहाज चलते हन। तू मगरमच्छ नू उस विच खेडन लई रचिया है। उन्हां सब दा सहारा तू ही है। लोड़ समय तू उन्हां नू भोजन दिंदा है। तू दिंदा है अते ओ खांदे हन। तू अपनी मुट्ठी खोलदा है अते ओ तृप्त हुंदे हन। तेरे उन्हां वल्लों अपना मूँह मोड़दे ही ओ भै भीत हो उठदे हन। तेरे अपना सह रोकदे ही ओ मर जांदे हन अते उसे मिट्टी विच वापस मुड़ जांदे हन जिथों वह आए सन। पर तेरे साह फूकद्या ही उन्हां विच जान आ जाती है अते तू ही धरती नूं नवां जीवन दिंदा है। प्रभु की महिमा संदीप काल तक रहे। प्रभु अपने हत्थां दे कम्मां तों खुश होवे। उसदे देखद्यां ही धरती कंब उठती है। उसदे चौंद्यां ही पहाड़ां तों धुआं उठण लग पैंदा है। मैं जदों तक जिउंदा रहांगा प्रभु दे गीत गावांगा। मैं अपने परमेश्वर की महिमा अपने रहने रहिंदे प्राणा तक करांगा। मेरा मन प्रभु नूं चंगा लगे मैं तां उसे दी संगत विच खुश होवांगा। पापी धरती तों खत्म कीते जाण अते दुष्ट नष्ट हो जाण। हे मेरे मन प्रभु नूं धन कह। प्रभु नूं धन कह। प्रभु धन है। भजनां दी किताब अध्याय 105। प्रभु दा धन्नवाद करो। उसदा नां लवो। उसदे कम्मां नूं लोकां उत्ते प्रगट करो। उसदे लई गाओ। हाँ उसदी महिमा गाओ। हाँ उसदे अद्भुत कम्मां बारे दसो। उसदे पवित्र नां दी बड़ियाई करो। उसदे खोजी आनंदित होण। प्रभु अते उसदी शक्ति दी भाल करो अते उसदी संगत दी खोज करो। उसदे कीते अद्भुत कम्मां नूं याद करो। हाँ उसदे चमत्कार अते न्याय नूं। हे उसदे दास अब्राहम दी संतान। हे याकूब अर्थात उसदे चुने हुए दी संतान। ओही प्रभु साडा परमेश्वर है। उसदा न्याय सारी धरती उत्ते है। वह अपने नेम नूं उस वचन नूं जिसका उसने हजारां पीढ़ियां लई हुक्म दिता हमेशा याद रखेगा। उस नेम नूं जो उसने अब्राहम नाल कीता अते उस प्रतिज्ञा नूं जो उसने सिहाक नाल कीती। ओही उसने याकूब नूं विधि दे तौर ते दिता अते इजराइल कौम नूं सदा तक रहण वाले नेम दे रूप विच। उसने कहा मैं तैनूं कनान देश देवांगा जो तेरा विरसा ठहरेगा। वह उस समय गिणती विच बहुत घट सन अते वह परदेसी भी सन। वह देश देश विच अते राज राज विच फिरे पर प्रभु ने उन्हां ते किसे दा हथ भारी ना होण दिता। उन्हां दे कारण ही उसने राजें तक नूं झिड़किया। उसने कहा मेरे अभिषेकत लोगों हाथ ना लाना अते ना ही मेरे नबियों कोई नुकसान पहुँचा। प्रभु ने देश भर में अकाल पैन दिता अते सब तरह का भोजन खत्म कर दिता। प्रभु ने उन्होंने अगे यूसुफ नाँ के एक आदमी घल्या जो गुलाम करके बेचा गया सी। उसके पैरी बेड़िया पाई गई उसके गल में संगल पाए गए जदों तक उसके कहे हुए शब्द पूरे ना हुए। प्रभु का वचन उसनू परखदा रहा। तद राजा ने उसनू छुटकारा दिता अर्थात लोगों के शासक ने उसके बंधन खोल दिते। राजा ने उसनू अपने घर का मालक बनाया अते सब माल का प्रबंधक ठहराया। उसके हेठ सब राजा के अधिकारी सन अते ओह सब बजुर्गों नू सिख्या दे सकता सी। तद इजराइल मिस्र विच आया अते याकूब हाम की धरती ते परदेसी बनिया। उत्थे प्रभु ने अपने लोगों नू बहुत असीस दिती अते उन्हां नू उन्हां दे वैरियां नालों शक्तिशाली बनाया। उसने मिस्रियां दे दिलां विच अपने लोगों लई घृणा पैदा कीती जिस कारण उन्हां उसदे दासां नाल छल कपट कीता। तद प्रभु ने अपने चुने दासां मूसा अते हारून नू घल्या। उन्हां उत्थे अद्भुत कम कीते अते मिस्र विच कई चमत्कार दिखाए। उसने धरती नूं हनेरा कर दिता पर मिस्रियां ने फिर भी उसका कहा ना मन्या। उसने उन्हां दे दरियावां दे पाणियां नूं लहू विच बदल दिता अते उन्हां दीआं मच्छियां तक नूं मार दिता। उन्हां दा सारा देश डड्डुआं नाल भर गया इत्थों तक कि राजा दा महल भी। प्रभु ने हुक्म दिता तां सारा देश मक्खां नाल भर गया। उसने उन्हां दी धरती ते मींह दी थां गड़ियां दी बिछाड़ कली। उसने उन्हां दे अंगूरां अते अंजीरां दे बाग नाश कर दिते अते उन्हां दे रुख भन्न सुट्टे। उस दे हुक्म ते भारी गिणती विच टिड्डी दल अते टोका आ गया। उन्हां ने उन्हां दी धरती दा सारा साग पत्त खा लिया अते रुखां दा फल खा लिया।
ਉਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਭ ਜੇਠਿਆਂ ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਫਲਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਤਦ ਪ੍ਰਭੂ ਇਜ਼ਰਾਇਲ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇਸ਼ 'ਚੋਂ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਸਮੇਤ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਿਟਾਲ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਡਿੱਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਮਿਸਰੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਸਰੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਡਰੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਦਿਨ ਦੇ ਸਮੇਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਬੱਦਲ ਦੀ ਛਾਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੋਹ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਦਿੱਤੀ। ਉਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਗਣ 'ਤੇ ਬਟੇਰੇ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤਾਤ ਵਿੱਚ ਦੈਵੀ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਲਈ ਦਿੱਤੀ। ਉਸ ਨੇ ਚਟਾਨ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਸੁੱਕੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਦਰਿਆ ਵਾਂਗ ਵਗ ਤੁਰਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਅਬਰਾਮ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪ੍ਰਤਿਗਿਆ ਯਾਦ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਪ੍ਰਭੂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਚੁਣੇ ਹੋਇਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ ਢੰਡੋਰਾ ਪਿੱਟ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ। ਉਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਾਈਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਫਲ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਉਸ ਦੀਆਂ ਵਿਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਹੋਵੇ। ਭਜਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਅਧਿਆਏ 106। ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਹੋਵੇ। ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਭਲਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਦਇਆ ਸਦਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਕੌਣ ਉਸ ਦੇ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕੌਣ ਉਸ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਨਿਆਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਭਲੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਧੰਨ ਹਨ। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪੱਖ ਲਵੇਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚੁਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ ਦੇਖਣ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਿਰਸੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮਾਣ ਕਰਾਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੁਰਖਿਆਂ ਦੇ ਵਾਂਗ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬੁਰਾ ਦੁਸ਼ਟਤਾ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰਤਾਓ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮਿਸਰ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਪੁਰਖਿਆਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਅਦਭੁਤ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝਿਆ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਸਭ ਮਿਹਰਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ, ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਸਭ ਮਿਹਰਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਲ ਸਾਗਰ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ ਤੇਰਾ ਵਿਦਰੋਹ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਬਚਾਅ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਹਾਂਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇ। ਤੇਰੇ ਝਿੜਕਣ 'ਤੇ ਲਾਲ ਸਾਗਰ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਅਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਦੂਜੇ ਪਾਰ ਲੈ ਗਿਆ। ਸੋ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਿਰਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੈਰੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁਟਕਾਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਪਾਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਘੇਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਬਚਿਆ। ਤਦ ਤੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ ਗੀਤ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਉਹ ਲੋਕ ਫਿਰ ਤੁਰੰਤ ਹੀ ਤੇਰੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸਲਾਹ ਨਾ ਲਈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਲਾਲਸਾਵਾਂ ਨਾਲ ਭਰ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੂੰ ਸੁੰਨਸਾਨ ਥਾਂ 'ਤੇ ਪਰਖਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਉਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਖਤਰਨਾਕ ਬਿਮਾਰੀ ਘੱਲੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੂਸਾ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਜਨ ਹਾਰੂਨ ਨਾਲ ਈਰਖਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਤਦ ਧਰਤੀ ਨੇ ਮੂੰਹ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦਾਬਾਨ ਨੂੰ ਨਿਗਲ ਲਿਆ ਅਤੇ ਅਭਿਰਾਮ ਦੇ ਦਲ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡੇਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਅੱਗ ਭੜਕ ਉੱਠੀ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੂੰ ਭਸਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਨੇ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੂੰ ਭਸਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੋਰੇਬ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਉਸ ਢਾਲੀ ਮੂਰਤੀ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਇੱਕ ਘਾਹ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਪਸ਼ੂ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੁਕਤੀਦਾਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜਿਸ ਨੇ ਮਿਸਰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਦਭੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਸਨ। ਉਸ ਨੇ ਹਾਮ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਦਭੁਤ ਅਤੇ ਲਾਲ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ ਭਿਅੰਕਰ ਕੰਮ ਕੀਤੇ। ਇਸ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਪਰ ਉਸ ਦਾ ਚੁਣਿਆ ਮੂਸਾ ਉਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਗੁੱਸੇ ਨੂੰ ਰੋਕ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਨਾ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਤਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਸੁੰਦਰ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਪ੍ਰਤਿਗਿਆ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਤੰਬੂਆਂ ਵਿੱਚ ਬੁੜਬੁੜਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਨਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕੀ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁੰਨਸਾਨ ਥਾਂ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਾਏ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਖੰਡਾ ਦੇਵੇਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਖਿਲਾਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਤਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਲ ਪੋਰ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸੰਬੰਧ ਜੋੜ ਲਿਆ ਅਤੇ ਮੁਰਦਿਆਂ ਅੱਗੇ ਚੜ੍ਹਾਈਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਗੁੱਸੇ ਨੂੰ ਭੜਕਾਇਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਮਰੀ ਫੈਲ ਗਈ। ਤਦ ਫੀਨਹਾਸ ਨੇ ਅਪਰਾਧੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਮਰੀ ਰੁਕ ਗਈ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਗੀਆਂ।
उन्होंने परमेश्वर नूं फिर मरीबाह दे पानियां कोल गुस्से कीता जो मूसा लई बुरा ठहरिया। उन्होंने मूसा दे मन नूं दुखी कीता अते उसने ओ गल्लां कहियां जो उसनूं नहीं सी कहणियां चाहीदियां। उन्हां पराईयां कौमां दे लोकां ने परमेश्वर की आग्या अनुसार नाश ना कीता, सगों ओह उन्हां नाल मिल गए अते उन्हां दा रहन सहन सिख लिया। उन्होंने उन्हां लोकां दीआं मूर्तियां की उपासना की जो उन्हां दे नाश का कारण बनी। उन्हां अपने पुत्रां धीआं दीआं बलियां परायां देवत्यां नूं चढ़ाईआं। उन्होंने इस तरह मासूमां दा लहू बहाया इत्थों तक कि अपने पुत्रां धीआं दा भी, जिन्हां नूं उन्हां कनान देश दे देवत्यां अगे बली दे तौर ते चढ़ाया अते धरती नूं लहू नाल अपवित्र कर दिता। इस लई प्रभु दा क्रोध अपने लोकां दे विरुद्ध भड़किया अते उसने अपने विरसे नूं घृणा कीती। उसने उन्हां नूं पराईयां कौमां दे हत्थीं सौंप दिता अते उन्हां दे घृणा करन वाले उन्हां ते राज करन लगे। उन्हां दे वैरियां ने उन्हां ते जुल्म कीता अते उन्हां ने पूरी तरह नाल अपने आप नूं उन्हां दे हत्थीं सौंप दिता। प्रभु ने बहुत वारी उन्हां नूं छड़ाया पर वह फिर भी विद्रोही करते रहे अते अपने पाप विच अधिक तस गए। फिर भी प्रभु ने उन्हां दी पुकार सुनी अते उन्हां दे दुख ते ध्यान कीता। उसने उन्हां दे लई अपने नेम नूं याद कीता अते अधिक कृपालू होण दे कारण अपना फैसला बदल लिया। उसने उन्हां दे बंदी करन वालियां दे मनां विच उन्हां दे लई तरस पैदा कीता। हे प्रभु साडे परमेश्वर साडा बचा कर, सानू फिर पराईयां कौमां विचों कठियां कर तां जो असीं तेरे पवित्र नां दा धन्नवाद करिए अते तेरी महिमा जोर शोर नाल करिए। प्रभु नूं धन कहो अर्थात इजराइल दे परमेश्वर नूं, ओह अनंत काल तक धन है। सब लोग मिल के कहण आमीन, प्रभु दी महिमा होवे। भजना दी किताब अध्याय 107। प्रभु दा धन्नवाद करो क्योंकि ओह भला है, उसकी दया संदीपक है। जिन्हां नूं प्रभु ने बैरियां तो छुटकारा दिता सब मिल के कहन, जिन्हां नूं उसने पराए देशां तो पूर्व तो पछम तो अते उत्तर ते दक्खण तो वापस लियांदा। कुछ लोग सुनसान इलाके विच भटकदे रहे पर उन्हां नूं किसे शहर दा राह ना मिलिया। वह भुखे अते तिहाए सन, उन्हां दीआं जानां निटाल हो चुकियां सन। तद उन्हां अपने दुख दे समय प्रभु अगे दुहाई दित्ती अते उसने उन्हां नूं उन्हां दे दुख तो छुटकारा दिता। प्रभु उन्हां नूं सीधा एक शहर विच लै गया जिथे वह रह सकते सन। उन्हां लोकां नूं प्रभु की दया अते उन्हां लई कीते अद्भुत कम्मां लई उसका धन्नवाद करना चाहीदा सी। प्रभु ने तिहाया नूं तृप्त किया अते भुख्यां नूं रजाया। उन्हां विचों कुछ हनेरे विच मौत दे साए हेठ अते दुखी हालत विच बैठे सन क्योंकि उन्हां परमेश्वर दे बचनां नूं नहीं मन्निया सी अते परम प्रधान की सलाह ते नहीं चले सन। इसलिए उन्हां ते दुखां दा भार आ पिया, ओह डिग पए। उन्हां दी मदद करन वाला उत्थे कोई नहीं सी। तद उन्हां अपने दुख समय प्रभु अगे दुहाई दित्ती अते उसने उन्हां नूं दुख तों छुटकारा दित्ता। उसने उन्हां नूं मौत दे हनेरे छाए हेठों अते उन्हां दे बंधनां तों छुटकारा दित्ता। उन्हां लोकां नूं प्रभु दी दया अते उन्हां लई कीते अद्भुत कम्मां लई उसदा धन्नवाद करना चाहीदा सी। उसने पित्तल दे फाटक तोड़ दिते अते उन्हां अगे लगे अरलां नूं टोटे टोटे कर दिता। कुछ लोग अपने पापां करके बीमार सन अते अपनी बुरियाई कारण दुख सह रहे सन। किसे तरह दा भी भोजन उन्हां दे जी नूं ना पाउंदा सी अते ओह मौत दे मूंह विच पहुंचण वाले सन। तद उन्हां अपने दुख समय प्रभु अगे दुहाई दित्ती अते उसने उन्हां नूं उन्हां दे दुख तों छुटकारा दित्ता। उसने उन्हां नूं कबर दे मूंह विचों बचाया अते अपने शब्द नाल चंगा कीता। उन्हां लोकां नूं प्रभु दी दया अते उन्हां लई कीते अद्भुत कम्मां लई उसदा धन्नवाद करना चाहीदा सी। बलियां चढ़ाउण दे राहीं उन्हां नूं उसदा धन्नवाद करना चाहीदा अते गाउंदे होए उस दे कम्मां बारे दसणा चाहीदा है। कुछ लोग समुद्री जहाज़ां विच सफ़र करदे अते अपनी रोजी कमाउंदे सन। उन्हां ने भी प्रभु दे ओह अद्भुत कम देखे जो उसने समुंदर दी डुंघाई विच कीते सन। उसने आग्या दित्ती तां तूफान आ गया जिस कारण लहरां उच्चियां उठण लगियां। तद समुंदर जहाज समुद्री जहाज़ उतां उठण लगे अते डुंघाई वल जाण लगे।
यात्रियों के इस संकट के कारण दिल बैठन लगे। इस तरह वह शराबी आदमी की तरह झूमन लगे और उन्होंने सारी बुद्धि निकम्मी सिद्ध हुई। तद उन्होंने अपने दुख समय प्रभु अगे दुहाई दी और उसने उन्होंने उन्होंने दुख तो छुटकारा दिता। उसने तूफान नूं शांत किया और इस नाल लहरां भी रुक गई। तद वो लोग खुश हो गए क्योंकि सब शांत सी अते प्रभु ने उन्होंने उन्होंने इच्छा अनुसार बंदरगाह ते पहुँचा दिता। उन्होंने लोगों नूं प्रभु की दया अते उन्होंने किते अद्भुत कम्मां लई उसका धन्नवाद करना चाहीदा सी। चाहीदा है कि वह संगतां प्रभु नूं वड्याउण अते बजुर्गां सामने उसकी महिमा करन। प्रभु ने दरियावां नूं मरभूमि विच अते चश्मियां नूं तिहाई धरती विच बदल दिता। उपजाऊ धरती नूं उसने कलरी बना दिता। यह उसने लोगों की दुष्टता कारण किया पर उसने मरभूमि नूं पानी नाल अते सुकी धरती नूं चश्मियां नाल भर दिता। उत्थे उसने भुखे लोड़वंद लोगों नूं वसा दिता अते उत्थे उन्हां अपने लई शहर वसाए। उन्होंने खेत बीजे अते अंगूरी बाग लाए जिन्हां भर के फल दिता। प्रभु ने उन्होंने असीस दी जिस नाल ओह बहुत वध गए अते उन्हां दा माल डंगर भी बहुत वध गया। पर फिर बुरियाई दे दबाओ अते दुख कारण घट जांदे अते नीवे हो जांदे हन। तद ओह उन्हां दे दबाउण वालियां दी निंदा करदे अते उन्हां नूं सुनसान थां विच भटकण दिंदा है। ओह लोड़वंदां नूं उन्हां दे दुख तों छुडाउंदा अते उन्हां दी संतान नूं इज्जड़ दे वांग वधाउंदा है। भले लोग यह देख के खुश हुंदे हन क्योंकि सब बुरियाई खत्म हो जाएगी। सो बुद्धिमान मनुख इन्हां गल्लां नूं मन्ने ओह प्रभु दी दया ते ध्यान करे। भजनां दी किताब अध्याय 108। हे परमेश्वर मेरा मन स्थिर है, मैं गीत गावांगा अते मैं अपने पूरे जोर नाल तेरी महिमा करांगा। हे सितार हे बरबत जागो, मैं सवेर नूं जगा देवांगा। हे प्रभु मैं तेरा धन्नवाद लोकां सामने करांगा, मैं तेरी वड्याई कौमां विच करांगा। तेरी दया स्वर्ग तक पहुंची है अते तेरा सत बदलां तक कपड़िया है। हे परमेश्वर तू स्वर्ग विच उच्चा होवें अते धरती ते तेरी महिमा होवे। हे प्रभु तू अपने सज्जे हाथ नाल मेरा बचा कर, तू मैनू उत्तर दे कि तेरा प्यारा जान बच जावे। परमेश्वर ने अपने पवित्र थां ते कहा, मैं खुशी नाल शकम नूं वंडांगा अते संकोच दी वादी अपने लोकां नूं देवांगा। गिलियाद अते मनश्शा मेरा है, इफराइम मेरे सिर दा टोप है अते यहूदा मेरा राज दंड है, मुआब मेरी चिलमची है। अदोम उत्ते मैं अपनी जुत्ती सुट्टांगा अते फलिस्त उत्ते मैं जित दा नारा मारांगा। कौन मैनू कंधां वाले शहर विच लै जावेगा, कौन अदोम तक मेरी अगवाई करेगा। हे परमेश्वर की तू सचमुच सानू रद्द दिता है, की तू साडी सेना दे अगे अगे नहीं जांदा। तू साडे वैरियां दे विरुद्ध साडी मदद कर क्योंकि मनुखी मदद व्यर्थ है, परमेश्वर की मदद नाल असी जितांगे, ओही साडे वैरियां नू हरावेगा। भजनां दी किताब अध्याय 109। मैं तेरी महिमा करदा हाँ, हे परमेश्वर तू चुप ना रह, दुष्टां अते झूठियां ने मेरे विरुद्ध हल्ला बोलिया है। वह मेरे बारे झूठियां गल्लां करते हैं, उन्होंने मैनू हर तरह नाल घिरना की है अते वह बिना कारण ही मेरे नाल लड़ते हैं। मेरे प्यार की थां वह मेरे बैरी बन बैठे हैं। मैं तो उन्होंने प्रार्थना भी की है, वह मैनू भलाई का बदला बुरियाई नाल दिंदे हन अते प्यार की थां घिरना करते हैं। वह दुष्ट मनुख दे हेठ कर दिता जाए अते उस दे अपने ही उस दे विरुद्ध खड़े हो जान, उस दे जीवन दे दिन थोड़े हो जान अते कोई दूजा उसकी थां लै लवे। उस दे बच्चे पिताहीन अते उस दी पत्नी विधवा हो जावे, उस दे बच्चे रुलदे फिरन, वह भिख मंगण अते उह अपने उजड़े घरां विचों भी बाहर कढ दित्ते जान। उस दे लैणेदार उस दा माल कुरक करवा लैण अते ओपरे उस दी मेहनत दा फल लै जाण। उस ते कोई तरस ना खावे अते उस दे बच्चियां दा कोई ध्यान ना करे। उस दी सब संतान खत्म हो जावे अते आउण वालियां पीढ़ियां विच उस दा नां तक ना रहे। उस दे पिता दे अपराध प्रभु याद करे अते उस दी माता दे पाप माफ ना होण। प्रभु हमेशा उन्हां दे पापां नूं याद करे अते ओह धरती तों उन्हां दा नां तक मिटा देवे
क्योंकि उसने किसी ते नरमी ना वरती, सगों गरीबां अते लोड़वंदां नूं सताया अते टुट्टे दिलां वालियां नूं जानों मारिया। उसने दूजियां नूं सराप दिता जो उसे उत्ते ही आ पिया। उसने किसी नूं असीस ना दिती, इसलिए किसी ने भी उसनूं असीस ना दिती। उसने सराप नूं कपड़े वांग अपने उत्ते लै लिया। वह पानी वांग उस विच गड़चू हो गया अते वह तेल वांग उस दियां हड्डियां दा हिस्सा बन गया। काश वह कपड़े वांग उस दे चारे पासे लिफ्ट जाण अते कमरकस वांग उसनूं कस लैण। प्रभु इसे तरह मेरे विरोधियों नूं सज़ा देवे जो मेरे विरुद्ध बुरियां गल्लां करदे हन। पर हे प्रभु परमेश्वर, तू अपने नां दी खातर मेरी मदद कर, तू मैनूं बचा, क्योंकि तेरी दया भली है। मैं गरीब अते लोड़वंद हाँ, मेरा दिल जख्मी हो चुका है। मैं ढलदे परछाएं दी वांग खत्म हो रहा हाँ, मैं टिड्डी वांग उड़ा दिता जा रहा हाँ। भुखे रह रह के मेरे गोडे कमज़ोर हो गए हैं, मेरा मास सुक गया है अते मेरे शरीर की चर्बी खत्म हो गई है। लोग देखते ही मेरे ते सिर हिलाउंदे हन, मैं उन्हां लई ठठियां दा कारण बनिया हाँ। हे प्रभु मेरे परमेश्वर, मेरी मदद कर, तू अपनी दया दे कारण मेरा बचा कर। वो जानन कि तू ही मेरा बचाउण वाला है। बेशक वो मैनू सराप देण पर जदों वह मेरे ते हल्ला बोलण तां वह हार जाण, पर तेरा दास खुशी मनावे। मेरे वैरी अपमान नाल भर जाण, वह शर्मिंदगी नू कपड़े वांग अपने उत्ते लै लैण। मैं उच्ची आवाज़ नाल प्रभु दा धन्नवाद करांगा, मैं उसकी वड्याई संगतां विच करांगा, क्योंकि वह लोड़वंदां दी मदद करदा है, वह उसनू उसदे वैरियां तो बचाउंदा है। भजनां दी किताब अध्याय 110। प्रभु ने मेरे मालक राजा नू कहा, तू मेरे सज्जे हथ बैठ जदों तक मैं तेरे वैरियां नू तेरे पैरां दी चौंकी ना बना देवां। प्रभु तेनू सियोन तो राज शक्ति देवेगा अते कहेगा, तू अपने वैरियां ते राज कर। जदों तू अपनी सेना लैके अगे वधेगा, तेरे लोग अपने आप तेरी सेना विच भर्ती होणगे। अमृत वेले दी सुंदर तरेल वांग तेरी जवानी दा रंग भी होवेगा। प्रभु ने सहुं चुकी है अते उस तो मुड़ेगा नहीं। उसने कहा, तू मलक सिदक दी तरह सदा तक प्रोहताई करेगा। मालक तेरे सज्जे हथ है, वह अपने गुस्से वाले दिन राजिया नूं हार देवेगा। वह कौमां दा न्याय करेगा, वह युद्ध भूमि लाशा नाल भर देवेगा अते वह कट्टे सिरां नाल धरती नूं ढक देवेगा। राजा राह विच दरिया का पानी पीवेगा अते ताज़ा होके जित प्राप्त करेगा।